والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلاة وسلام عليك يا رسول الله سلام و سلام عليك يا حبيب الله الحمد لله الحمد لله على كل حال على كل حال على كل حال يا مغيث يا مغيث يا مغيث يا سيدنا شيخ عبد القادر جيلاني شهيد الله يا سيدنا شيخ عبد القادر جيلاني شهيد الله یا سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی شہید اللہ الحمدللہ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه بھائیو گھڑی چالو ہوگی اس کو صحیح کرو گھڑی صحیح کرو چالو ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا وكريمنا ومولانا محمدا بارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین وقال تعالی الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی العظیم الکریم محترم بزرگوں اور دوستوں اور بچوں میری ماں اور بہنوں اللہ تعالیٰ کو اپنے انعام کی قدردانی بڑی پسند ہے اور اس مہینے کی ربیع ثانی کے اندر میں اللہ کی بارگاہ سے اپنے بندوں کے لیے سب سے بڑے انعام کی صورت میں جو خیرات رب کریم کی طرف سے عرش الہی کی طرف سے تقسیم ہوتی ہے بالخصوص مومنین کو جو اس مہینے کے اندر میں رب کی بارگاہ کے ذریعے سے جو مومنین کو جو خیرات ملتی ہے رمضان المبارک میں روزوں کی خیرات ملتی ہے حج کے زمانے میں مقبولین کو حج کی خیرات ملتی ہے اور اسی طریقے سے مخصوص مہینوں میں مخصوص دنوں کے اندر میں اللہ کی بارگاہ سے مخصوص خیراتیں تقسیم ہوتی ہیں میرے بھائیوں اپنی تقدیر پر خوشیاں مناؤ جشن مناؤ اس کا حق ادا نہیں ہو سکتا کہ ربیع ثانی کا چاند نظر آیا طلوع زمین کے اوپر جن کو جشن غوث البرا کی دولت نصیب ہوئی اور جن کو یاد حضور پرانے پیر غوث العظم کی دولت نصیب ہوئی اور جن کو اپنے نسبت قادریہ کی نعمت کا احساس ہوا اور جو اس محفلوں کے انعقاد کے لیے محفلوں کو ڈھونڈنے کا جذبہ جن کے دل میں پیدا ہوا اور جن کے دلوں کے اندر میں حضور پیران پیر غوث العظم کی محبت کا سمندر امڈا اور پھر وہ مقامات جہاں پر اس طرح کے جشن منائے جاتے ہیں یا جن لوگوں کو اس بات کی طلب پیدا ہو جاتی ہے اور جن مقامات کے اوپر اس طرح کے نظام ظاہر ہوتے ہیں یا ظاہر کیے جاتے ہیں وہ اس ہوئے زمین کے اوپر
रबीउल सानी के इस मुबारक महीने के अंदर में खुदा के हक की पहचान होते हैं, चाहे वो खानकाहों में हो कि चाहे वो मसाजिदों में हो कि चाहे वो मदरसों में हो कि चाहे वो गली और कूचों में हो कि चाहे घरों में हो, लेकिन इस मुबारक महीने के अंदर में इन निस्बतों की महफिलें जहां पर देखो तो वो रब्बुल आलमीन की तरफ से कबूलियत की पहचान समझो। समझ में आ रही बात है खानकाह मोहम्मदी वालों, इसके ऊपर अपना जाती कोई कमाल मत समझो, इसलिए कि बाकमाल लोग वही होते हैं जो अपने को बेकमाल समझते हैं और जिनके अंदर ये एहसास अपने कलाम अपने कमाल की तरफ में एक रुख और एक लफा भी चला जाता है वो इस राह तरीकत और राह हक और राह विलायत में बिल्कुल बेकमाल है। इसलिए ये अताएं अर्ज से होती है, ये नवाजिशें ऊपर से होती है, ये सलाहियतों की बुनियाद पर नहीं दी जाती और ये काबिलियतों पर नहीं दी जाती या कोई और दुनियावी उजरत और मावजे की बुनियाद पर नहीं मिलती, बल्कि रबीउल सानी के चांद के नजर आने पर मुसलमानों को रमजानुल मुबारक के चांद के आने पर रब्बुल आलमीन की बारगाह से रोजे का हुक्म मिलता है और मुसलमानों को रमजान के चांद के नजर आने पर अल्लाह ताला की बारगाह से रहमतों का नुज़ूल होता है और उस रमजान के मामलात के अंदर मेरे आका ने मुसलमानों को बता दिया कि इस दर्जे पर उसका एहतमाम अर्श इलाही पर होता है कि रमजान का चांद जमीन पर नजर आए आसमान से तो रब्बुल आलमीन सारे सरकत और शयातीन को मुकय्यद फरमा देते हैं, रहमतों के दरवाजों को खोल देते हैं, जन्नत की खुशबुओं को जमीन पर भेज देते हैं, ईमान वालों के कुलूब जो जन्नती होते हैं उनमें मसर्रत की जन्नत रहती जाती है, वो खुशियों से सरशार हो जाते हैं। ये क्या अलामतें हैं? रमजान मुबारक के जरिए से अल्लाह की मंशा बंदों के नाम समझ में आ रही है। इसी तरीके से जुमा का दिन होता है फसाउ इला जिक्रिल्लाह वज़रुल बईद या अय्युह लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुआ फसअउ इला ज़िक्रिल्लाहि वज़रुल बईद। कुरान मजीद अल्लाह तबारक व तआला क्या बताता है कि वो ईदुल मोमिनीन जो रमजान जो जुमा की सूरत में तुम्हारी तरफ में हम भेज देते हैं तो जुमा तुम्हारे लिए हम ईद का और मसर्रत का शादियाना बजाते हैं आसमान से, तो कुरान के जरिए से रब्बुल आलमीन ऐलान करता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुअति फसअउ इला ज़िक्रिल्लाहि वज़रुल बईद कि जब जुमा का वक्त हो जाए तो अर्श की अजान है ये और ये अर्श की पुकार है, ये मोमिनीन के लिए निदा है, मोमिनीन के लिए खुदा का उस वक्त में हर मोमिन के लिए उसके लिए हुक्म है और ये हुक्म मोमिन सुनता है, मुसलमान भी सुनते हैं लेकिन मुसलमान सुनते हैं तो टाल देते हैं, मोमिन सुनता है तो अल्लाह की निदा को सुनने की बुनियाद पर वो मोमिन जुमा के दिन जुमा की नमाज से महरूम नहीं होता, बल्कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुअति फसअउ इला ज़िक्रिल्लाह। यह कुरान की आयत है, आयत तो खुदा पाक ने कुरान में रख दी, लेकिन हर जुमा के वक्त होने पर हर मोमिन को अल्लाह रास विदा देता है और जिनके कुलूब मोमिन होते हैं वो अल्लाह की आवाज को सुनकर अब उनका दिल किसी और तरफ में नहीं लगता, उनके कदम सीधे चूंकि हुक्म और निदा अल्लाह की तरफ से है और जो इस निदा को कुरान की आयत समझते हैं उनके पैरों में रुकावट आती है, वो रुक भी जाते हैं, नमाज जुमा से भी महरूम हो जाते हैं, लेकिन जिनके कल्ब मोमिन होते हैं उनकी पहचान क्या होगी कि रास अल्लाह तबारक व तआला का ये हुक्म वो कुरान का हुक्म नहीं समझते बल्कि रब का हुक्म और रब की आवाज उन मोमिन कुलूब के अंदर में आती है, तो तब कहीं जाकर उनके कुलूब अब
किसी और तरफ में नहीं लगते, ये पहचान है। इसलिए कि ऐसे कुलों के बारे में खुदा ने फरमाया या अय्युहल मुस्लिमून इज़ा नूदिया लिस्सलाती, ये नहीं फरमाया बल्कि क्या फरमाया या अय्युहल लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाती, कि जो मोमिन होंगे उनके लिए मेरी आवाज उनके ईमान तक उनके कल्ब तक पहुंचेगी। इसलिए मुसलमान वो होंगे जो जुमा का भी एहतमाम नहीं कर सकते हैं, लेकिन मोमिन जो हो, क्योंकि रास अल्लाह की आवाज उनके दिल पर उनके ईमान पर पहुंचती है, तो अल्लाह की आवाज के सुनने के बाद फिर कोई मोमिन की मजाल है कि वो रुक जाए। अब समझ लेना चाहिए, सोच लेना चाहिए कि मुसलमान है जो हुकुम से रुक सकता है वो ये कह देगा कि अल्लाह ने कुरान में बयान किया था, कुरान में बयान करके ये वर्कों की किताब में खुदा ने अपने कुरान को नहीं रखा, बल्कि ये वो कुरान है जो मोमिनीन के कुलूब पर अल्लाह तबारक व तआला हर वक्त में हुकुम की सूरत में ईमान के नूर के कनेक्शन की वजह से वहां से बटन दबता है। जितने ग्रुप के अंदर में होते हैं और जितने तुम्हारे व्हाट्सएप के अंदर में रहते हैं, एक बटन के दबने पर हर सेल के अंदर में, हर इंस्ट्रूमेंट के अंदर में वो मैसेज जाता है कि नहीं जाता है। जुमा का वक्त हो गया तो रब्बुल आलमीन अर्श के ऊपर मोमिनीन के कुलूब पर ऑपरेट करता है कि जाओ ये हुक्म हमारा है। अब वो मोमिनीन के कुलूब के ऊपर जब ये हुक्म अल्लाह की तरफ से पहुंचता है तो जो अल्लाह का बंदा होगा, जो मोमिन होगा, एक जुमा नहीं पढ़ा दूसरे जुमा पढ़ लूंगा, दूसरा नहीं पढ़ा तीसरा पढ़ लेगा, अरे जाने दो ना, नजरअंदाज कर दो ना, ऐसी क्या बात है, नहीं जो जुमा क्या नहीं बदल के ज़ोहर पढ़ लूंगा, और ज़ोहर नहीं भी तो फिर असर से पहले पढ़ लूंगा। ये मुसलमान कर सकता है, मोमिन नहीं कर सकता। मोमिन की पहचान क्या बयान की गई, या अय्युहल लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाती मिन यौमिल जुमा, जब जुमा के लिए बुलाया जाए, या कुरान की आयत, क्या कुरान में हमने बयान किया ये फरमाया कि बल्कि ये फरमाया या जो नज़ीना आमनो इज़ा नूदिया लिस्सला के निदा देता है। क्यों उम्मत को हकीकी कुरान नहीं समझाते हो, क्यों चक्करों में डालते हो अल्फाज के, खुदा बुलाता है मोमिन सुनता है, और जब अल्लाह की आवाज को कोई सुने तो फिर किसी और बात की वजह से खुदा के हुक्म को पूरा करने से वो रुकेगा। जो रुक जाते हैं वो मुसलमान हैं, जो जुमा नहीं पढ़ते हैं वो मुसलमान है, हो सकता है, लेकिन कोई मोमिन ऐसा नहीं हो सकता जिसके कल्ब में ईमान हो और जिसका कल्ब ईमान की वजह से कनेक्टेड हो अर्श इलाही से। ईमान क्या है, ईमान कनेक्टेड कल्ब का नाम है कि वहां पर मैसेजेस आते रहेंगे अर्श इलाही के। और खानकाही निजाम क्या है, खानकाही निजाम सिर्फ यह है कि अर्श इलाही के साथ इसके कनेक्टेड, इसके कल्ब को कनेक्टेड करने का नाम खानकाही निजाम, और आले अली और आले अली का निजाम है, औलिया का निजाम है। क्यों, कि कनेक्टेड तो वो करवा सकता है जो पासवर्ड भी जानता हो, कनेक्टेड तो वो करवा सकता है जिसका ताल्लुक सैटेलाइटों से हो, कनेक्टेड तो वो करवा सकता है जिसके पास में वो सारे एम्बुल्स हो, वही तो कनेक्टेड करवाएगा ना, समझ आ रही बात। इसलिए ये निजाम अर्श से कनेक्टेड करवाने का आले अली और आले अली और औलिया का निजाम है। औलिया करते क्या है, औलिया फजीलतों को सुनाने वाले, ये लोगों के सामने कुछ और निजाम के बताने वाले, ये शरीयत को बताने वाले नहीं होते, बल्कि इनको तो अपना काम करने दो, इन औलियाई कराम को और इन हकीकी खानका वालों को और हकीकी पीराने कामी को, उनका काम ये नहीं होता, इनका काम तो सिर्फ कनेक्टेड का होता है। और क्या कनेक्टेड करवाते हैं, हर सिर को कनेक्टेड करवाना, क्या करना है, कनेक्टेड कौन करवा सकता है जी, अथॉरिटी होती है, उसका पासवर्ड होता है, और पासवर्ड को ना जाने तो ना कनेक्टेड कर सकता है ना वो कनेक्टेड हो सकता है। इसलिए ये पासवर्ड अल्लाह तबारक व तआला ने आले अली और आले अली को अता फरमाए, इसलिए जरूरत है कि गौसुल आजम को गौसुल आजम या गौसुल आजम कहे, क्योंकि सारा डिपार्टमेंट उनका है। आज शरीयत को तो याद किया जाता है, कुरान की आयतों को तो सुनाया जाता है,
शरीयत को तो बताया जाता है, लेकिन पासवर्ड के बगैर क्या करोगे? पासवर्ड के बगैर कुछ काम चलेगा? पासवर्ड के लिए जिनके पास पासवर्ड है उनके पास जाकर आजिजी के साथ भीख मांगना पड़ेगा, तब वो तुमको कनेक्टेड करेंगे। और जो बेनियाज हो गए, पासवर्ड से हमको जरूरत नहीं है, ऊपर की सारी कोशिशें पासवर्ड के बगैर बेकार होगी ना, मोहताज बना देंगे पासवर्ड अगर नहीं है। सही कह रहा हूं, हम तो इन सारे निजामों से इतना ज्यादा वाकिफ नहीं है, लेकिन बात तो यही है ना। फिर अब दीन का और रूहानियत का और शेराही का और मदीने की चौखट का बताओ, कुरान और हदीस की रोशनी में पासवर्ड है तो किसके पास में है? और खैरियत अगर चाहते हो अपने ईमान की और खैरियत चाहते हो अपने अकीदे की, तो पासवर्ड वालों ही से तो कनेक्टेड हो जाओ। उनके बगैर तुम्हारा डाटा भी सेफ नहीं रह सकता, तुम्हारा निजाम भी सेफ नहीं रह सकता, और तुम्हारी भी हिफाजत नहीं हो सकती, और तुम्हारे अकीदे की भी हिफाजत नहीं हो सकती। इसलिए पहले पासवर्ड वो है कि कुरान मजीद से अल्लाह तआला उदाहरण से पूछिए कि या रब्बुल आलमीन, अगर तूने पासवर्ड दिया तो किसको दिया? पासवर्ड दिया तो किसको दिया? तो कियामत के लिए पासवर्ड कियामत तक जिनको अल्लाह तआला उदाहरण ने अता फरमाया, उस तबके का नाम महफूज और मामून है वो, और वो रास जिनका ताल्लुक अल्लाह तबारक व तआला से होता है और जिनका ताल्लुक वक्त वाही में एक ही वक्त में अर्शे इलाही से रहता है और जिनका ताल्लुक रब की जात से होता है और जिनका ताल्लुक मदीने की चौखट से होता है, दो जहां के खालिक से भी वो जुड़े हुए होते हैं और दो जहां के मालिक के साथ भी जुड़े हुए होते हैं, दो जहां के खालिक के साथ भी जुड़े हुए और दो जहां के मालिकों के साथ भी जुड़े हुए। खुदा की कसम सिर्फ औलिया है और औलिया में इमाम और औलिया हुजूर बिनाने पर हुजूर आजम दस्तगीर रहमत और रिजवान है। मजबूर होना पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? अगर हिमाकत करे अपनी टेक्नोलॉजी पर, अपनी तालीमात के ऊपर, वो तो चोरों का निजाम है जो चोरी करते हैं कि हम कर लेंगे इसके बगैर भी। पासवर्ड के बगैर जो अपडेट करके कुछ करने की कोशिश करते हैं, दुनिया के कानून के अंदर भी वो मुजरिम करार दिए जाते हैं। नहीं साहब हो जाता ना, क्या हैकिंग हो जाती है, क्या कहते हैं हॉकिंग जॉकिंग, क्या कहते हैं उसको, वो तो मुजरिम है। अगर कानून की नजर में आ जाएगा तो फिर हथकड़ियां पहना दी जाएगी। यहाँ पर हाथी का निजाम नहीं है, यहाँ पर अली का निजाम है, यहाँ पर सारे के सारे लश्करों को लगाया हुआ है। राहे तरीकत के अंदर में हैकिंग और जंकी का निजाम नहीं है, ये तो कुत्तों और सुअरों का निजाम दुनिया में है। यहाँ ना चुराया जा सकता है, न इसको लिया जा सकता है, न खरीदा जा सकता है, बल्कि सिर्फ एक रास्ता है कि गुलामी अख्तियार करके मांगा जा सकता है। समझ में आई बात? और ये कनेक्टेड निजाम होते हैं, कैसे कनेक्टेड निजाम के जो कनेक्टेड हो जाते हैं वो फिर दुनिया के जाहिर के असबाब से बेनियाज हो जाते हैं। तो बताओ जो औलिया इकराम अपने अपने जंगलों में अपने अपने मसनदों अपनी चौकियों पर होते हैं, क्या वो दुनिया के असबाब से रब्बुल आलमीन उनको बेनियाज नहीं करता? जिनके तज़किरे के लिए तुम हां अपने यहां पर जमा किए गए हैं वो मेरे आका हुजूर बिरने पे गौसुल आजम दस्तगीर अहमद रिजवान की जात है। और आपकी जात से निस्बत अगर है तो अहले खानकाह मोहम्मदी तो इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि आपकी जाहिरी जिंदगी के 23-25 साल तो जंगल बियाबानों में ऐसे गुजरे। कैसे गुजरे? कि किसी इंसान को आपने नहीं देखा और आपने किसी इंसान को नहीं देखा, अजबाब से बिल्कुल कटे हुए। अब हम तो इतने बलकीले नहीं है कि वो ये कह सके कि विलायत की निस्बत बगैर शरीयत की हिफाजत या शरीयत की अजमत के बगैर हुई होगी। क्यों? कि अल्लाह की जो शरीयत इज्न और निदा अल्लाह की तरफ से औलिया को मिलती है, ये अलग बात है कि अगर तुम्हारा इंस्ट्रूमेंट अगर काबिल ना हो या तुम डिस्कनेक्ट हो या तुमने जानबूझकर अगर उसमें लिफ्ट करवा दिया हो, क्या बोलते हो उसको निकल जाने को, क्या बोलते हैं लिफ्ट अगर करवा लिया हो, लिफ्ट तो चढ़ने को बोलते शायद, निकलने को क्या बोलते हैं?
जरा जोर से बोलना होगा, डिलीट कर दीजिए, डिलीट कर देना, खुद निकल गए हो, फिर तो क्या होगा कि अगर वो भेजने वाले भेजे भी तो चूंकि हम तो निकल चुके हैं अपनी अनानी तो तकब्बुर की बुनियाद पर, या अपनी गुलामी को या अपनी अनानी की बुनियाद पर अपनी गुलामी की वजह से हमारा नफ्स उसके लिए तैयार नहीं है, तो ये लिफ्टेड है, ये निकल चुका है, अब मैसेजेस तो आएंगे लेकिन जो आ रहे थे वो रुके क्यों, खुद की जात की वजह से, ये भी मुमकिन है। और ये तो यकीनी है कि जो पासवर्ड का जानने वाला है जिनके पास में, अगर वहां पर वहां से अगर कट कर दिया जाए पूरी दुनिया में यह घूमता रहे कि मैं बगैर उसके हॉकिंग करूंगा जॉकिंग करूंगा, यह बात मुमकिन नहीं है अली के निजाम में, समझ में आ रही बात। तो अब अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा दिया या अय्युह लज़ीना आमनु इज़ा नूदिया लिस्सला, जब निदा दे दी जाए जब आवाज लगा दी जाए तो अंदाजे तकाबुल रब्बुल आलमीन का समझ में आ रहा है, तो पता क्या चला कि जब जुमा का दिन आता है तो अल्लाह अर्शे इलाही से आवाज लगाता है, निदा देता है किस बात की कि आओ जुमा की तरफ में, नूदी अली सलाती मिन योमिल जुमा, या कुरान में बोल दिया ये तो नहीं फरमाया, लेकिन निदा किसको देता है, या जो है मुस्लिमीन को नहीं बल्कि या जो नजीना आमनों को, जो या जो नजीना आमनों है ये कनेक्टेड है, और या जो है मुस्लिमून जो है ना वो अभी इंटर हुए हैं, तो कनेक्शन बाकी है, एतमाद का सबूत देना पड़ेगा, अपने अपने आप को बाअदब वहां पर जाहिर करना पड़ेगा और अपने आप को हकदार साबित करना पड़ेगा, उसके बाद में कनेक्टेड होगा, वरना अगर वहां पर भी अगर डिस्कनेक्ट कर ले तब भी बेकार हो जाएगा, या खुद भी अपनी तरफ से लिफ्ट अगर कर ले और खुद को निकाल ले तब भी कनेक्शन खत्म हो जाएगा। अब मैसेजेस पूरी दुनिया में चल रहे हैं लेकिन इसको नहीं मिलेगा मैसेज, क्योंकि अब ये मोमिन होता तो यह मैसेज मिल जाता, और उसकी पहचान क्या होती कि अल्लाह तबारक व तआला की निगाह इसके दिल के ईमान पर पहुंचती कि मेरा अल्लाह जुमा के लिए बुला रहा है, और यही बात पांच वक्त की नमाजों के लिए होती है अगर मोमिन है तो। मोमिन किसी सूरत के अंदर भी अगर ईमान अंदर में है तो किसी सूरत में भी जब आवाज अल्लाह की उसकी अल्लाह की निदा अगर इसके ईमान के दिल में पहुंचे तो फिर वो सारी दुनिया को भी कुर्बान करेगा, लेकिन अल्लाह के हुक्म को पूरा करेगा कि नहीं करेगा, इसलिए कि वो मुस्लिम नहीं है बल्कि मोमिन है। अब सोच लो मेरे बच्चों, मेरे भाइयों, मेरे मुरीदों, मेरे खलीफाओं, अगर जुमा का एहतमाम नहीं, नमाज का एहतमाम नहीं, रमजान के रोजों का एहतमाम नहीं, तो फिर अभी अपने को मुसलमान समझना मोमिन नहीं समझना, मेहनत उसकी करो, क्या डिलीट हो गए हैं या डिलीट कर दिया गया है, क्यों कि जब गलते थे तो फिर क्या होता कि फज्र का इंतजार किया जाता, फज्र के अंदर तहज्जुद के अंदर उठा जाता था, होता था कि नहीं, इसलिए जब से शाम की तीसरी पहर होती है उस वक्त में भी अल्लाह तबारक व तआला निगाह लगाता है, आवाज देता है मोमिनी को, आवाज देता है किस बात की कि मुसलमानों के लिए तो अजान होगी फजर की, लेकिन मोमिनीन के लिए अर्शे इलाही से निदा रखती है कि मेरे जो मुकर्रबीन हैं वो उठो और तहज्जुद की नमाज पढ़ो। तो आज भी मक्के और मदीने के अंदर में उस निदा की वजह से वहां पर तहज्जुद की अजान भी होती है, तहज्जुद की अजान भी होती है, भाई इसको भी तो फिर इख्तियार करो कि तहज्जुद की अजान भी तो हो। वो मक्के मुकर्रमा मदीने मुनव्वरा की खासियत है, नहीं तो मस्जिदों में तहज्जुद की अजान शुरू कर देंगे, फजर भी जो नहीं है तहज्जुद की नाकदरी होगी ना, नहीं तो वो एक अजान रब्बुल आलमीन की तरफ से होती है अपने ईमान वाले बंदों पर, तो अपने बिस्तरों को छोड़कर ला तुलहिकुम वा अमरा वा अफवालुकुम वा औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह फतहज्जुद बिही फतहल्लक, कि जो मोमिन बंदे होते हैं अल्लाह जब अर्शे इलाही से तहज्जुद की निदाओं को देता है तो अपने बिस्तरों को छोड़ देते हैं और खड़े हो जाते हैं रब की याद के लिए,
उनके पहलू वो है कि जो रात के अंधेरों में बिस्तरों से दूर रहते हैं। ये किसकी अलामत है? कुरान मजीद में बयान की गई किसकी? मोमिनीन की। हर मुरीद मोमिन नहीं होता, लेकिन हर मोमिन किसी ना किसी तरीके से रब العالمین उसको एक सहारा दे देता है। फिर वो गुस्ताखे औलिया नहीं होता, वो गुस्ताखे मुस्तफा नहीं होता, बल्कि किसी ना किसी तरीके से वो कनेक्टर हो जाता है। अगरचे के बजाहिर ये बसूरत जाहिर के वो किसी पीर कामिल के हाथ पर हाथ देकर बैत में ना किया हो, लेकिन वो कनेक्टेड हो जाता है हुजूर पीराने पीर के साथ में। हाँ, ये खासियत है मेरे हुजूर पीराने पीर गौसे आजम की कि कल्ब और दिल के साथ में अगर कोई मेरे आका को हुजूर पीराने पीर गौसे आजम को अगर मोहब्बत और कल्ब से अगर करे तो गौसे आजम की चाहत उनके इदारत मंदों में हुजूर गौसे आजम फरमाते हैं कि मैं उसकी भी शिफात कर लूंगा। इसका मतलब ये छुट्टी नहीं है बल्कि ये रुख है कि हुजूर पीराने पीर गौसे आजम की मोहब्बत किसी दिल में पैदा हुई। और यही वजह थी मेरे भाइयों कि मुसलमानों के घरों में भी ग्यारहवीं शरीफ का एहतमाम होता गौसे आजम की अजमत और मोहब्बतों की वजह से मुसलमानों को मोमिन बनाया जाता था, गौसे आजम की निगाहों में लाया जाता था। क्योंकि हुजूर पीराने पीर गौसे आजम ने यह ऐलान फरमाया कि अगरचे के बाज़ाब्ता मेरा कोई मुरीद ना हो, लेकिन दिल से अगर मेरे साथ मोहब्बत करेगा तो कियामत के मैदान में मैं उसकी भी शफाअत कर लूंगा। ये तो मेरे आका हुजूर पीराने पीर गौसे आजम की सआदत होने की हैसियत से अपनी चादर को लंबी करने का एक निजाम है। लेकिन बात और हक और सच यही है कि गौसे आजम से अगर कोई दिल से अगर कल्ब से मोहब्बत करे तो उसको जाहिर में भी किसी पीर कामिल के बगैर वो रखते भी नहीं है। खाना खिलाए और पानी ना पिलाए, मेजबानी का हक हो रहा था, जो खाना खिला दे जरूर पानी पिलाएंगे। इसी तरीके से हुजूर गौसे आजम से कोई कल्ब से मोहब्बत, ये धोखे की बात है कि जो ये समझे ये कहना शुरू कर दे कि हम तो हुजूर पीराने पीर गौसे आजम के साथ मोहब्बत करते हैं, लिहाजा हम तो हुजूर पीराने पीर गौसे आजम के मुरीद है। अच्छा, फिर सारे मुरीदों को जरूरत नहीं थी ना? सिलसिले कादिया फिर कैसे हैं कि सिलसिले कादिया का फैजान पूरी दुनिया के अंदर नहीं? ये कौन छुप रहा है इधर? बुरा उसको चोर को, इधर आमिया चोर है, तू पकड़ प्लेयर है, छुपके क्यों बैठे? चेहरे बताओ इधर, चोरों को कौन बुलाना मजलिस के अंदर में? ये मुंह छुपाना क्या है, चेहरा छुपाना क्यों है? क्या नामहरम है तू? नहीं है तो लाओ शिजरा वापिस दे दो, निकल जाओ, छुट्टी करो। ये क्या बात है, छुपना छुपाना शर्मिंदगी? ऐसे काम करते क्यों है जिसकी वजह से शर्म पैदा हो? हुजूर पीराने पीर गौसे आजम ने फरमा दिया ये बात बिल्कुल हक और सच है कि दिल और कल्ब के साथ में जो वैसे मोहब्बत करेगा, कल्ब से मोहब्बत करेगा, अगर किसी वजह से अर्ज कर रहा हूं, अगर अपने से अच्छा किसी को देख ही नहीं रहा, समझ में ही नहीं आ रहा है, शर पसंदी और फितना परवरी का इस दर्जे का माहौल हो कि वाकियतन अपनी निस्बत को पीराने पीर के जरिए से कायम करने के लिए या सलासिल से वाबस्ता होने के लिए, या फिर कैसे ऐसे मुकाम के ऊपर चला गया कि जहां पर मुसलमान तो हो लेकिन मोमिन ना हो, समझ में आ रही बात? या मोमिन हो और इतने कमाल का ईमान मेरे मुस्तफा ने मौला अली ने अता फरमा दिया हो, जिस तरीके से हुजूर पीराने पीर गौसे आजम पर खास नवाजिश रब العالمین के हुई कि वो रास्ते को इख्तियार किए राह सलूक और बैत को, और तेरहवीं कामिल पीराने कामिल के सामने वाबस्ता होते हुए फिर उस मुकाम पर पहुंच गए कि जहां पर मुकाम अहदियत था, और उस मुकाम पर पहुंचने के बाद रब العالمین ने कह दिया कि मुहियुद्दीन, और वो मुकामात और वो इल्तिजा रब العالمین ने नवाज दिया आशिदाई के ऊपर कि यूं फरमा दिया कि तुम वली नहीं बल्कि औलिया के इमाम है, इमाम और औलिया है, और फरमा के कियामत को कोई वली वली नहीं रह सकता जब तक कि तुम्हारा खत्म मुबारक हर वली के गर्दन पर है। लेकिन मिलने को भी हुजूर पीराने पीर गौसे आजम को यह मुकाम जाहिर कर मुकाम तो मिल चुका था असल में, इसका इनकार नहीं, हम सही अकीदे वाले हैं, हम अहले सुन्नत व जमात से वाबस्ता है, हम गुस्ताख और बेअदब नहीं है, औलिया की गुस्ताखी करने वाले नहीं।
लेकिन उम्मत के लिए नमूना देने के लिए जो गौसुल आजम से ज्यादा बराबर में मोहब्बत करे, या गौसुल आजम को या गौसुल आजम कहते हो, बहुत से दुनिया में ऐसे मिल जाएंगे जो दावतों के लिए ग्यारहवीं शरीफ या दावतों के लिए कुछ और वजह से अपने आप को गौसुल आजम कहने वाले होंगे, लेकिन मोहब्बत का सबूत तो उनके लिए तो नमूना भी होगा ना। मेरे आका को क्या ये हाजतें थी कि 23 दिनों ने कामी के हाथों पर बैत किए, लेकिन कादरियों को और अपने कियामत तक आने वाले मुरीदीन को और गुलामों को ये उसूल बताने के लिए कि मैं जैसा कामिल होते हुए कि तमाम औलिया की गर्दनों पर जबकि मेरा पैर है और उसके बगैर मिलाद नहीं मिल सकती, मैं इमाम औलिया हूं, लेकिन उसके बावजूद मैंने तुमको सिलसिले कादरिया का तरीका ये बताया कि किसी जाहिरी और किसी हयात एक एक पीर के साथ में तलब हक के लिए तुम पहुंच और उसके हाथ को दस्ते अबे पे हक करो। इसका मतलब कोई ये समझ ले कि नाउज़बिल्ला अपने आप को मुकाम गौसियत पर समझ रहा है, गुमराहियत की तरफ में चला गया ना। जो ये समझ ले कि हमको सिलसिले की जरूरत नहीं है और हमको मुरीद बनने की जरूरत नहीं है, उसकी गुमराहियत का ऐलान है कि गौसुल आज़म खुद उसको नहीं चाहते। अगर उसके दिल में सच्ची अगर मोहब्बत होगी तो यकीनन वो जरिया बनेगी कि पीरा ने पीर गौसुल आज़म उसको किसी भी सिलसिले के किसी पीर तक पहुंचा देंगे, उसको अपना बना लेंगे, उसको अधूरा नहीं छोड़ेंगे, उसको महरूम नहीं रखेंगे। जो किस धोखे के अंदर में है, हम गौसुल आज़म के चाहने वाले, हम ग्यारहवीं करने वाले, हम ग्यारहवीं शरीफ की दावत खाने वाले या गौसुल आज़म की मंतबत पढ़ने वाले नहीं पढ़ने वाले, तो सोचिए कि तेरा पढ़ना तो तेरी मकसद बदला हुआ है, इसलिए इस मकसद की खिलाफत गौसुल आज़म तेरी बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं। या माँ की मोहब्बत है या अनानियत है या तकब्बुर है या उज्ब है जिसकी वजह से गौसुल आज़म तुझे दरवाजे के बाहर रख रहे हैं। फिर मेरे आका हुजूर गौसुल आज़म का ये इरशाद कि जो मुझसे दिल से मोहब्बत करे मैं उसको कियामत के मैदान में उसकी शिफात करूंगा, किसके लिए है? जो वाकई दिल से मोहब्बत करके वो इल्तमा और इंतजार के अंदर में रहे, या गौसुल आज़म मुझे कोई सहारा ना कीजिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि गौसुल आज़म की बारगाह में तूने किसी उनके गुलाम की मदद या किसी गुलाम के हाथ और किसी एक के बैत की कब्र कितनी मरतबा तूने दुआ की? अब तू तो अपने कल के दरवाजे को बंद किया हुआ है, दरस काफी है, क्या काफी है कि नहीं गौसुल आज़म से मैं मोहब्बत करता हूं, तेरी मोहब्बत का पता ये चलेगा कि कोई गर्स दरमियान में है जो तुझे हक के रास्ते से रोक रही है। समझ में आ गई बात? इसलिए कि सच्ची मोहब्बत होगी तो खुदा की कसम हुजूर करने के गौसुल आज़म उसको बशारत में आएंगे और 15वीं सदी के अंदर में, और कोई भी अगर जर्रा बराबर दिन के अंदर अपनी निस्बतों की वजह से हुजूर करने के गौसुल आज़म के साथ में सच्ची मोहब्बत अगर करेगा ना, तो उस जमाने के अंदर में हुजूर करने के गौसुल आज़म उसकी रास रहबरी करेंगे कि जा बेटा मैं गौसुल आज़म हूं, तुझे फला जगह भेजना चाहता हूं। तैदी से निमत पेश कर रहा हूं, तकबर के लिए मत, दूसरी तरफ में महबूल मत करो, करना हो कर लीजिए। जिस खानकाह के अंदर तुम लोग बैठे हुए हो, यहां पर हुजूर करने के रसूल आजम ने ऐसे लोगों को भी बशारत में आकर यहां पर भेजा है कि यहां जाओ, यहां के सिलसिले से वाबस्ता हो जाओ। गलत कहूंगा तो डरूंगा ना मैं क्यों डरूंगा, मैं क्यों रियाज करूंगा, आपको जाहिर करने के लिए बैठा हूं। मेरे आका हुजूर करने पीर भी सुन रहे हैं, मेरे आकाओं के निजाम को तुम किसी सदी तक महदूद मत समझो, बल्कि वो नमाज में पढ़ाते हैं तो फिर वो खुद रास्ता भी बता देते हैं, और जो धोखे के कदम में रह जाए कि नहीं हम ग्यारहवीं शरीफ खाते हैं और अपने घरों में ग्यारहवीं शरीफ करते हैं, हम खुद गौसुल आज़म की मंतबतें पढ़ते हैं, सुनते हैं और सुनाते हैं, तो देख और ढूंढ के डिसकनेक्शन के लिए कहां पर कार्बन है। कार्बन होगा तो करंट सप्लाई नहीं होगा ना, कोई वजह नहीं कि कार्बन ना हो तो फिर करंट सप्लाई क्यों नहीं होगा। फिर पूछो गौसुल आज़म से भी, क्या गौसुल आज़म आप तो दुनिया को नवाजने वाले हैं, तुम तो वो है जो डूबो हुओं को निकाल देते हैं महाराज के बाद में, और हम डूबतों को तो बचा लिए, बगैर निस्बतों के जो है वो तो डूब रहा है, और डूबनों को बचाने के लिए मेरे मुस्तफा ने फरमा दिया कि मेरे अहले बैत ये कश्ती नूह की तरह से है, डूबने नहीं देते जो कश्ती नूह के अंदर में सवार हो जाए, और कश्ती नूह पंजतन पाक की कश्ती है, कश्ती नूह गौसुल खादा की कश्ती है, और जो कश्ती में चढ़ना न चाहे और कश्ती के अंदर में सवार होना न चाहे और वो ये कहे कि
نہ ڈبائے تو کشتی سے بچے گا بپو؟ دھوکے میں رہ کر خامو خواہ اپنی آنکھوں کو برباد مت کر، اپنے ایمان کی لٹیاں مت لٹا لے۔ بیمار ہو کے ڈاکٹر کو اعتماد کر کے جاتا ہے، اب یہ مسخرہ پن کرتا ہے؟ یہاں پر ہم کو غسل پاک سے محبت ہے، ہم گیارہ شریف کی دعوت کھا لیتے ہیں، ہم اپنے گھر میں گیارہ شریف کر لیتے ہیں۔ وہ تو میرے حضور رہنے پہ غسل اعظم کا کرم تھا، جو میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر اس طرح سے اپنی چادر مبارک کو سلسلہ قادریہ کے پھیلایا تھا کہ میرے آقا کو خوش کرنے کے لیے بات فرما دی تھی کہ میں تو آپ کی امت کے اوپر اتنا نوازنے والا ہوں کہ اگر کوئی میرے دل کے ساتھ مجھے یا غوث بھی کہہ کر پکار دے اور مجھ سے محبت کرے گا تو قیامت کے میدان میں اس کی شفاعت کروں گا۔ یہی نہیں فرمایا بلکہ یہ بھی تو فرمایا نا کہ اگر میں مشرق میں ہوں اور میرا مرید مغرب کے اندر میں ہے۔ ان کے بارے میں فرمایا، مرید کے بارے میں، اگر اس کے ایمان پر کوئی خطرہ محسوس کرو گا، یا مثالیں آپ نے تفصیل عطا فرمائی ہے کہ وہاں پر اگر وہ ذلیل و رسوا ہو رہا ہوگا تو میں مغرب سے اس کی مشرق کے لیے مشرق میں جا کر میں اس کی مدد کروں گا، اور میرا مرید بغیر ایمان کے دنیا سے نہیں جائے گا۔ کون فرمایا؟ حضور پیارے کرشن سرکار نے فرمایا۔ تو بات یہ ہے کہ اگر کوئی غوث اعظم کا اور ایک بھی ارشاد ہے کہ میرے مرید اگر میں مغرب میں ہوں اور مشرق میں اس کا سطر کھل جائے تو میں اس کے سطر کو ڈھانپنے کے لیے مشرق میں پہنچ جاتا ہوں، کیا مطلب ہے کہ قیامت تک اللہ تعالیٰ نے میرے مصطفیٰ نے وہ تصرف آپ کو عطا فرمایا کہ اپنے دل سے چاہنے والے کو میرے مصطفیٰ کی برکتوں سے محروم نہ کرتے ہوئے غوث اعظم سطر کو ڈھانپنے والا، مطلب یہ ہے کہ ایمان کے بچانے والے تو ہے اور بچانے کا انتظام کرنے کے لیے اس کو کوئی نہ کوئی پیر کامل کے ساتھ جوڑ دیں گے۔ اور کوئی یہ سمجھ لے کہ کوئی ایسا پیر ہی نظر نہ آتا ہو تو پھر وہ خود اپنے وقت کا فرعون بنا ہوا ہے، تو اس کو کہاں ملے گا راستہ؟ اور یہ جو امت کے اندر گیارہویں شریف کا نظام تھا، جو حضور پیارے پر غوث اعظم دستگیر رحمت الرضوان کی محفلوں کا نظام تھا، اور امت کے اندر میں ربیع الثانی کے آنے کے اوپر لوگ جڑتے تھے، منقبت حضور پیارے پیر پڑھا کرتے تھے، تعلیمات غوث اعظم سنایا کرتے تھے، پھر ہر مومنین کے گھروں کے اندر میں جشن ہوا کرتا تھا۔ یہ جو تھا معلوم ہے، کرنے والے تو کریں گے ہی کریں گے، لیکن ان دسترخانوں کو بچھا کر، جو ان دسترخانوں پر آ کر گیارہویں شریف کے لنگر میں شامل ہو جائے گا، اس کو غوث اعظم کی نگاہ میں لا کر ان مسلمانوں کو مومن بنانے کا ایک نظام نیاز شریف تھا۔ ظالموں نے اس سے بھی روک کر امت کا بھلا کیا ہے یا نقصان پہنچایا ہے؟ اس لیے اب سوچ لو کہ جن گھروں میں گیارہویں شریف نہیں ہوتی، یاد غوث اعظم نہیں ہوتا، اور یاد غوث اعظم سے گھر ویران پڑے ہوئے ہیں، تمہارے گھروں میں ٹی وی چلنے کے لیے تو کوئی رکاوٹ نہیں ہے، گانوں کے سننے کے لیے تو کوئی رکاوٹ نہیں ہے، اور تمہارے بہو بیٹیاں اس کے لیے تم تیار کر دیتے ہو، تیار ہو جاتے ہو، رمضان منانے کا اہتمام تو تم کرتے ہو، چھلے اور چھٹیاں تو کرنے کے لیے تمہاری بہو بیٹیاں تمہاری بیویاں رکاوٹ نہیں بنتی۔ اے ظالم، تو خود ارادہ نہیں کرتا یا غوث اعظم نہیں چاہتے تیرے گھروں کے اندر ویرانیت کو، اب تیری نسلیں پھر آگے جا کے زندیق اور کافر بنے گی۔ اس لیے ہر گھر کے اندر میں گیارہویں شریف ہونی چاہیے۔ یہ نہیں کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ بکرے کاٹو اور مرغے کاٹو اور ہم کو بھی بناؤ، بالکل نہیں، مسلمان ہے تو مومن بننے کا نظام گیارہویں شریف ہے۔ کیوں؟ کہ اس پر بھی حضور پیارے پر غوث اعظم نے بشارت سنائی ہے کہ اگر کوئی میری نام کی نیاز کر کر ان لنگروں پر کھا بھی لے تو ایک ہیلا اور راستہ مل جائے گا کہ میں اس کے اوپر نظر کرم کر لوں گا اور اس کو پھر سہارا عطا کر دوں گا، کشتی میں سوار کرنے کا راستہ مل جائے گا۔ اب جس کے لیے کشتی سامنے ہو مگر سوار ہونا ہی نہ چاہے تو کرائے کی کشتی والا تو زبردستی پیسنجروں کو بھرے گا، لیکن جو کشتی یا جو گاڑی، جو سروس، جو جیپ ہمدردی اور اخلاق کے لیے بغیر ٹکٹ کے پیسنجروں کو اپنی منزل پر پہنچا ہے، وہ زبردستی کھینچ کر لے کر اپنی گاڑی میں بٹھائے گا۔ تم ثابت کرو وہاں پر اپنے آپ کو کہ تم پیسنجر ہے، تب تم کو موقع دیا جائے گا۔ یہ حضور کہنے پہ غوث اعظم کی کشتی ہے، یہ پنجد پاک کی کشتی ہے، سلسلہ قادریہ، سلسلہ چشتیہ اور سامریہ، یہاں پر تو بٹھانے کے لیے تمہارے دل کا ارادہ ٹکٹ ہے، ٹکٹ لے لو، بیٹھنے کے قابل، بیٹھنے کے قابل بنو گے۔
वरना टिकट वगैरह लिए खाली देखते रहो तो पहुंचने वाले मंजिल पर पहुंचते रहेंगे और ये तमाशा ही बनकर देखता रहेगा। और खतरा ये है कि कि मेरे हुजूर जाने पर गौसुल आजम ने क्या फरमाया कि मुझसे जो सच्ची मोहब्बत करेगा मैं उसकी जिम्मेदारी लेता हूं कि बगैर ईमान के दुनिया से नहीं जाएगा। सच्ची मोहब्बत का सबूत यह होगा कि वो ऐसे आकाए करीम और सैयदुस सादात हुजूर जाने पर गौसुल आजम जैसे पीरे कामिल और जैसे मेरे आका की जैसी निस्बतों को भी न सामने निस्बत आए तो उन निस्बतों को नजरअंदाज करें। ये क्या चहिता गौसुल आजम नहीं है? उसके मकसद में कुछ खराबी है, उसके नियत में कुछ कारबन है, उसके इरादों में कुछ कमी है, उस कमी को दूर करेगा तो फिर कश्ती है लोग उसके सामने मौजूद होगी। यह है मेरे हुजूर जाने पर गौसुल आजम का निजाम। तो अल्लाह तबारक व तआला मुसलमानों को कुरान दिया, मोमिनीन के लिए निदा देता है, क्या करता है? मोमिनीन के कुलूब अल्लाह की आवाज को सुनने के काबिल बन जाते हैं और ये मुसलमानों को मोमिन बनाने और मुसलमानों के दिल को मोमिन का कल बनाने के लिए। अरे ये क्या कल की बात है? कुरान मजीद अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, क्या फरमा दिया कि हर उस शख्स के लिए हलाकत इसका मफहूम ये है जो खुदा की बारगाह में कलब सलीम को लेकर ना पहुंचे। कलबुन सलीम कहां है? ये कलबुन सलीम ये कलबे मोमिन है। कलबे सलीम क्या है? कलबे मोमिन है। और कलबे मोमिन का मतलब क्या होगा? वो कल्ब जो कनेक्टेड हो चुका है और कनेक्टेड होने के लिए पासपोर्ट वालों के पास जाना पड़ेगा और कनेक्टेड होने वालों के होने के लिए जरूरी है कि उस डिपार्टमेंट से अपने दामों को कायम करना पड़ेगा। अब दुनिया में कयामत तक चलने के लिए जो कनेक्टेड है, जो पासवर्ड को जानने वाले हैं, वो हुजूर प्रणत गौसुल आजम और गौसुल आजम के साथ में जितने सिलसिले हैं वो सारे के सारा वो डिपार्टमेंट है। राह तरीकत, राह विलायत, राह खानका और राह औलिया, ये वो डिपार्टमेंट है जो मुसलमानों को मोमिन बनाते हैं। वो मोमिन नहीं हो सकता जो अपने कल्ब को अल्लाह तबारक व तआला के साथ में कनेक्टेड न करे, ईमान को हासिल न करे। तो बोलो राह तरीकत और पीरी मुजीब, राह सुलूक और ये राह खानका ही मोमिनों का निजाम तो है, लेकिन मोमिन बनाने की फैक्ट्रियां हैं। क्या है? मोमिन बनाने की फैक्ट्रियां हैं। बनाओ तुम नमाजी, बनाओ सराय माशरा करने वाले, बनाओ मुकर्ररीन, बनाओ उलमा रुफास, बेशक वो कदर को हम मानेंगे लेकिन मोमिन नहीं बन सकते। मोमिन बनेंगे तो कश्ती रूह के निजाम के साथ में, गौसुल खादा के निजाम के साथ में उनकी मोहब्बतों को अपने दिल में इतना पैदा करो और पैदा करने के बाद में रात के अंधेरे में उठकर हुजूर प्रेरित गौसुल आजम की बारगाह में ये दुआ करो, सजदे में जाकर, या हुजूर प्रेरित गौसुल आजम मेरी कश्ती मझधार के अंदर में है, मेरी कश्ती को नैया दे दीजिए और सहारा लगा दीजिए और मुझे भी कश्ती में सवार कर लीजिए। तो देखिए अगर तुम्हारी इल्तिजा और नियत अगर हुजूर गौसुल आजम की बारगाह तक पहुंच जाएगी तो नतीजा क्या निकलेगा? ये हुजूर गौसुल आजम उसकी कश्ती को सहारा देंगे और किनारे लगाएंगे। किनारे लगाने का मतलब क्या है? आले अली और आले अली के निजाम से करीब करेंगे। और आले अली और आले अली के निजाम से करीब करने का मतलब यह है कि कोई ना कोई सिलसिले का निजाम जो हुजूर पैगंबर गौसुल आजम के साथ में कनेक्टेड है, उस निजाम के साथ उस खानका और उन पीराने कामिल के साथ उसको निस्बत अदा करवा देंगे। समझ में आ गई बेटा बात? ये कोई जज्बाती चीज नहीं है, ये कोई अजमतों के सिर्फ इजहार की चीज नहीं है, बल्कि इस वक्त में सबसे ज्यादा हर मुसलमान को हासिल करने के निजाम की जरूरत है। समझ में आ रही बात? गिजा इतनी जरूरी नहीं है, दवा इतनी जरूरी नहीं है, जितनी ज्यादा जरूरत इस वक्त में मुसलमानों को मोमिन बनाने के लिए औलिया के निजामों को उनके सामने खोलो, खानकाही निजामों को उनके सामने जाहिर करो। अब ये छुपाने का हम हुक्म नहीं करते बल्कि इन निजामों को जाहिर करो। और यही सिर्फ ये नहीं है, हम ये दावा नहीं करते कि सब का पर भुट्टा हमने खानकाह मोहम्मदी में ले लिया, लेकिन इसका भी इनकार नहीं करते या हुजूर पैगंबर गौसुल आजम मेरी नाशुक्री हो जाएगी। खानकाह मोहम्मदी हुजूर पैगंबर गौसुल आजम के निगाह करम का निजाम है। और आज के दिन मैं मुबारकबाद देता हूं मेरे बच्चों को, मेरे खुलफाओं को और अहले सिलसिला को, खुशियां मनाओ आज के दिन कि यहां पर आज का निजाम कायम हुआ।
کہ اس خانقاہ محمدی کی تاریخ میں 10-11 سالوں کے اندر میں چند سالوں سے نشان لگایا جاتا تھا، لیکن آقا حضور پیرانے غوث العظم دستگیر رحمت الرضوان نے فرمایا کہ آج کی سال ہم یہ دور پر یہ نعمت خانقاہ محمدی کو دینے کے لیے تیار ہے کہ نشان لگنا نہیں ہے بلکہ نشان گڑنا ہے۔ مسجد میں منبر پر بیٹھ کر کہہ رہا ہوں، اتنا تو اعتماد کرو گے نا، کیا مطلب تھا؟ ہم بھی نہیں سوچے اس بات کو، لیکن سوچے تو گہرائیوں کے اندر میں ڈوبتے چلے گئے۔ گانا وہاں جاتا ہے جن نظاموں کو خود اپنی سرپرستی میں لیتے ہیں، گانا وہاں جاتا ہے کہ جس کی بنیادوں کے اوپر عمارتیں قائم ہوتی ہے۔ آج ہم مطمئن ہیں حضور پیارے کے غوث العظم کی بارگاہ کے اندر بھی ہم سجدہ کرنے کو تیار ہے کہ یا حضور پیارے کے غوث العظم، آج میری خانقاہ اور میرے بچوں کے اوپر ان کی نسلوں کی ضمانت اور ان کی نسلوں کی حفاظت کی ذمہ داری آپ نے لے لی، اب تو میرا خانقاہ کے معاملات میں کام پورا ہو گیا، کام پورا ہو گیا۔ نشان لگا اور چلا نہیں ہے بلکہ گڑا ہے۔ آج الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، دین کی تکمیل وہاں پر ہوئی تو میری خانقاہ کا خانقاہ محمدی کے نظام کی تکمیل آج کے دن میں ہوئی ہے کہ حضور پیارے پہ غوث العظم نے اپنے نشان کو یہاں پر کروا دیا۔ اب میں بہت بے فکر ہوں، اب کھیلو مسخرہ پر مت کرو، یہ نشان ہے جو وابستہ ہے یہاں کے ایک مرید، ایک ایک خانقاہ والے پر اور ایک ایک خلیفہ پر، ایک ایک مریدین پر۔ میرے حضور پیارے پر غوث العظم کی نگاہ ہوگی، ان کی نگاہوں سے گرو تو درگھٹنا گھٹے گی، وہ ذمہ دار خود اپنے ہوں گے۔ اب میں سنبھالنے کا معاملہ بس یہ تو برائے نام ہوگا، باقی نظروں میں چلو حضور پیارے پر غوث العظم کے، اب راز تم وہاں سے نوازے جاؤ گے۔ جو میں بات سمجھ میں آ گئی ہے، پوری دنیا کی خبریں دیکھنا ہے، پروگرام دیکھنا ہے، بھئی کوریج میں نہیں آ رہے ہمارے فون یا ٹی وی تو کیا کہ لگا دے رہا ہوں چھتری، کیا لگا دے تھی وہ اینٹینا ڈش، لگا دے گی نہیں لگا دے، کیا مطلب کہ اب کنیکٹڈ ہونے میں کوئی دقت نہیں ہوگی۔ اب ہے خانقاہ محمدی کے مریدین اور مریدان، اپنے دل کو سنبھالو، اپنے نظاموں کو سنبھالو، چلائے وہی جائیں گے جو قابل ہوں گے۔ اب یہ نہیں کہنا کہ ہم کو نظر انداز کیا جا رہا ہے، اب کیوں کہ راس یہاں پر وہ نظام قائم ہو چکا ہے جو تمہاری تنہائیوں پر میرے غوث العظم کی نگاہ ہوگی اور تمہارے نیتوں پر ان کی نگاہ ہوگی، تمہارے دلوں کے وسوسوں پر ان کی نگاہ ہوگی، تمہارے دماغوں کی خرابی کے پر ان کی نگاہ ہوگی، اور وہ ان سے کوئی چیز چھپ نہیں سکتی۔ مشرق میں ہو تو مغرب کو دیکھتا ہوں، مغرب میں ہو تو شمال کو دیکھتا ہوں، اور شمال میں ہو تو جنوب کو دیکھتا ہوں۔ وہ دیکھنے والی ذات کا نام حضور پیارے پیر غوث العظم کی ذات ہے جو آج اس دولت کو سام کا عطا فرمایا، ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ اس لیے میرے بچوں ایسی عظیم نعمت آج کے دن ملی ہے، ملی ہے، اس کی قدر یہ ہے کہ اپنے آپ کو سنبھالنا بھی ہے، اپنے آپ پر نگرانی بھی کرنا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ مچولی نہ کھیلنے پائے۔ ہماری تنہائیاں، ہمارے مجمع، اس کے اوپر ہم تو اب تک چل گئے لیکن آگے نہیں چلے گا۔ ہم کہتے رہے میرے مرید اور خلفاء اس پر اعتماد کرتے رہے کہ یہ اہل سلسلہ اور خانقاہ محمدی کا نظام، یہ اولیاء کی نگاہوں میں اپڈیٹ نظام ہے، لیکن ظاہری صورت کے اندر بھی جب بھی تم کو اس نشان کے اوپر نظر پڑے تو سمجھ لینا کہ یہ ڈش ہے، یہ اینٹینا ہے کہ یہاں سے بغداد کا نظارہ اور یہاں سے اجمیر والوں کی نگاہ طرف ہم کو دیکھ رہی ہے، سرچ کر رہی ہے، سرچ کر رہی ہے۔ چاہے دنیا کے کسی کونے میں تم کیوں نہ ہو، چاہے وہ کاغذ نگر ہو کہ رکشے ڈپیٹ ہو، کہ کلیرا ہو کہ کلکتہ ہو، کہ کیرلا ہو کہ سعودیہ ہو، کہ چاہے افریقہ ہو، کہ چاہے پیپل کوٹ کی ہو، کہیں بھی کیوں نہ ہو، یہ نشان کا اینٹینا حضور غوث العظم پیرانے پیر کوریج کریں گے، دیکھتے رہیں گے ہر مرید کو اور ہر مرید کی تنہائی کو، ہر مرید کے دل کو اور ہر مرید کے اندرونی کیفیات اور جذبات کو، تمہاری مجلسوں کو، تمہاری گفتگو کو۔ میرا کام تو یہاں تک پہنچانا تھا، پہنچا دیا ہوں۔ اس استحضار کے ساتھ میں نظاموں کی قدر کرو، پھر بھی جان بوجھ کر بھی اگر آنکھ مچولی کھیلو تو کھیلنے والوں کو میدان میں خالی کھیلنے والوں کو نہیں رکھا جائے گا، بلکہ تو یہاں پر باکمال لوگوں کو قبول کیا جائے گا۔ اس لیے اپنی ظاہری باطنی ساری گندگیوں سے اپنے آپ کو دور کرو،
نگاہ غسل اعظم کے قابل بنانے کے لیے ہمیشہ استظہار غسل اعظم رہے، ہمیشہ استظہار قلی نواز رہے، ہمیشہ اس مندر پر پہنچنے کے لیے تو مراقب پیر ہے۔ پھر کیوں کہلوایا کہلوانے والوں نے یا پیر یا پیر کہو، یا معین الدین یا معین الدین کہو؟ کیوں؟ کہ اتنی بڑی باتیں نہیں سمجھ سکتا تو کم از کم جو سامنے ان کو تو سمجھ تو سمجھ میں آ جائے گا، کنیکشن تو جڑا تاکہ تجھے رخ مل جائے گا، سمجھ میں آگی بات؟ اس لیے میرے بچوں مسلمانوں کے لیے خدا نے قرآن دیا، لیکن مومنین کے قلب جو قلب مومن بن جاتے ہیں، قلب سلیم بنتے ہیں، ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نیدا آتی ہے، آواز آتی ہے۔ کیا آتی ہے؟ اب تم میں سوچے کہ ہم نیدا سننے والے ہیں یا قرآن کو پڑھنے والے ہیں، سنانے والے ہیں؟ مسلمان قرآن کو قرآن کی کتابی شکل کے اندر میں دیکھ کر سمجھتے ہیں، لیکن مومن جن کے قلب قلب سلیم بن جاتے ہیں، جن کے دل میں ایمان پیدا ہو جاتا ہے، اللہ کی نگاہ کے اندر میں مومن بن جاتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا وآمنوا، ارے ایمان والو بولو نا اللہ میاں، پھر کیا فرمایا قرآن مجید میں؟ نعوذ باللہ، قرآن پاک میں ایک لفظ کا زیر و زبر بھی عبث اور بیکار ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا وآمنوا، اے ایمان والو ایمان لاؤ، اے ایمان کے نام پر اسلام پر اسلام میں داخل ہونے والو، اسلام کو ایمان مت سمجھو بلکہ ایمان الگ ہے، ایمان کی طرف میں جاؤ۔ یہ مطلب ہے، جب قلب میں ایمان پیدا ہو جائے گا تو پھر کرپشن جب قائم ہو جائے گا نا تو رب کی مرضی سمجھ میں آ جائے گی، تو پریشانی کو ٹیک کر سجدہ کرنے والا نہیں ہوگا بلکہ منچ ہے خدا کے اوپر اپنے ہاتھوں سے اپنی کھال کو کھچوانے والا ہوگا، اپنے ہاتھوں سے خدا کی منشی کے لیے منشا کو پورا کرنے کے لیے اپنے آپ کو برباد کرنے والا ہوگا۔ یہ علی کا سپاہی اتنی ہمت والا ہوگا اور ایسے ارادوں والا ہوگا، یہ بچنے والا نہیں بلکہ اپنے آپ کو اللہ اس کے رسول کی خوشنودی میں برباد کرنے والا ہوگا۔ یہ ہے مومن۔ اب بنے ہیں مومن یا ہے مسلمان؟ ابھی تو مسلمان بھی تھوڑی سی مسلمانی اس میں بھی آنا کھانی اور چلا ہے مومن ہونے کی حماقت میں، منزل بہت دور ہے، بننے کی کوشش کرو۔ اللہ مجھ کو آپ کو اس بات کی بھرپور توفیق عطا فرمائے۔ تو اللہ ندا دیتا ہے، جیسے روزانہ پانچ وقت، یہ تو موسم کی اذان ہوتی ہے، یہ موسم کی اذان ہو سکتا ہے کہ اذان دے کر خود بھی نماز نہ پڑھے، یہ اذان بھی دے تو اس کا معاوضہ تنخواہ لے، لینا ناجائز نہیں بول رہا ہوں میں، مگر یہ تو یہ نظام ہے۔ لیکن جو مومن ہوتے ہیں رب العالمین ان کی طرف میں ندا کرتا ہے کہ میری نماز کے لیے تیار ہو جاؤ، تو ہر ایک کی نماز تو الگ الگ ہوگی نا جی، بیمار کی نماز بستر پر، بیٹھ کر پڑھنے والے کی نماز بیٹھ کر پڑھنے پر، صحت مند کی نماز کھڑے ہو کر پڑھنے پر، ہر ایک کی ہوگی، حیات اور بدلے گی کہ نہیں بدلے گی؟ اب کس کی نماز رب العالمین کے پاس میں، اللہ کس کو کس نماز کا حکم دے رہا ہے؟ قلب سلیم والوں کے لیے ندا جو آتی ہے، اب اللہ کے حکم کو دیکھیں گے یا پھر اب اس کے شریعت کے مسئلے کو دیکھیں گے؟ شریعت تو تیرے لیے ہے تو شریعت پر تو عمل کر، تو کرنے کو تیار نہیں، اب حرف اٹھا رہا ہے قلب سلیم والوں پر اور مومنین کے اوپر، خدا ناراض نہیں ہوگا؟ اس لیے اور یہ اکرام کے نظاموں پر کبھی حرف کو نہ اٹھاؤ، یہ نہ کہو کہ سامیر پاک 11 سال تک گزر کے درد پر رہے تو ان کا وضو اور غسل، ارے بچے، ارے پنجے، کہ تو اپنے وضو اور غسل کی فکر کر، تجھے کہاں حق ہے کہ سامیر پاک کو دیکھے؟ تو سمجھ آ رہی بات؟ تو اس چکر میں مت جا کہ غسل اعظم نے 40 سال تک میرے آقا نے عشاء کے وضو سے فجر کی نماز کیسے پڑھی، ارے تیری فجر کا ٹھکانا نہیں ہے تو اپنی فجر کی فکر کر، میرے غسل اعظم کے بارے میں سوچنے کا تجھے حق کہاں ہے؟ سمجھ آ رہی بات؟ خالد خاجوان ہند ولی عطا رسول میرے آقا جی غریب نواز نے عشاء سے لے کر فجر کی نماز تک روزانہ ایک قرآن پاک کو کس طرح سے پڑھا اور سنا کرتے تھے؟ تجھے تو 20 رکعت کی تراوی کھٹکتی ہے اور 8 رکعت پر سلام پھیرنے کی چکر میں رہتا ہے، کہاں گیا میرے آقا جی کی تراوی اور نماز اور قرآن کے پڑھنے پر؟ اپنی اوقات پر رہے مسلمان، ورنہ ایمان تجھے نہیں ملے گا۔ اگر ایمان حاصل کرنا پڑے گا، اگر مومن بننا چاہتا ہے تو غلامی اختیار کر پنجدن پاک کی آل رسول آل علی اور آل علی کی۔ یہ چیز ہے، خوش قسمتی ہے میرے بچوں، ندا آئے گی، ندا کی بات عرض کیا ہوں، سبق سنا رہا ہوں تاکہ بات سمجھ میں آ جائے۔ حق کا کیا ندا آتی ہے؟ 5 وقت کی اذان کی ندا آتی ہے،
یہ تو مسلمان ہیں جو موسم کی آواز کو سنتے ہیں، لیکن مومن رب کی آواز کو سنتا ہے۔ سمجھنا آئی بات؟ صحابہ رب کی آواز کو سنتے تھے تو وہاں پر بھی نماز کے معاملات کے اندر میں چھوٹ چھاٹ کے چکر میں نہیں رہتے، دو پڑے ایک چھوڑے ایک چھوڑے دو پڑے، بلکہ وہاں پر شرف کا جن کو اللہ آواز دیتا تھا، اب اللہ کی آواز سن کر جو اللہ کی نماز پڑھتے تھے نا۔ آج نماز کسی پڑھ رہا ہے دینے؟ پڑھا رہا ہے تو بھی فرش نہیں ہوئی، تو پڑھا رہا ہے تو ان کی کیسے قبول ہوگی؟ میں امام صاحب کی صدا تنخواہ اچھا قاری ہوں، کیا کرتے نماز پڑھاتے ہیں؟ تو میں نے کہا کہ پڑھاتے ہیں، تو تم کب پڑھتے؟ پھر پڑھتے ہیں، مؤذن اذان دیتا ہوں، اگر ایک مہینہ تنخواہ کم ملی تو دو اذانیں کم، ہاں اذان دوسروں کو دینا ہے تیرے لیے نہیں۔ تو میں نے کہا کہ ٹھیک ہے پڑھاتے ہیں، تو پڑھتے کب ہیں؟ تو خیر یہ بات الگ ہے، دوسری طرف چل جائے گی بات۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اور آپ کو اولیاء کے نظاموں کی حقانیت ہمارے قلوب پر کھول دے، اگر خدا کی قسم حق کھل جائے گا نا، تو وہاں پر تو ان کے اسلام میں اور ان کے ایمان میں صرف اولیاء ہی اولیاء نظر آئیں گے۔ کیا نظر آئیں گے؟ یہ ہمت اور جرت نہیں کریں گے صحابہ، قرآن، تفسیر، حدیث، فقہ، ائمہ مجتہدین، ارے وہ تو بڑے ہیں جن سے خدا نے، رب نے کام لیا، غوث العظم نے لیا، غریب نواز نے لیا، جن سے کام لیا وہ تو ہم کے قدردان ہیں، لیکن ایمان اور اسلام کے چہرے پر صرف اولیاء کی اولیاء نظر آئیں گے۔ اور جن کو اولیاء نظر نہ آئے اور جن کو امام اور اولیاء نظر نہ آئے، حق کا چہرہ کہاں ہے؟ اور جو اولیاء کی عظمتوں کے معاملات میں ربیع الثانی اگر آ جائے تو وہاں پر تو میرے سرکار حضور پیرانے پیر کے چہرے اور شریع مبارک کو چھپانے کی کوشش کرے ممبر پر بیٹھ کر، تو کتنا بڑا ظالم ہے یہ۔ کیوں امت کے سامنے حق کو نہیں کھولتے ہو؟ حق کو کیوں نہیں بتاتے ہو؟ تو مومنین کون ہوتے ہیں؟ کہ راست اللہ تعالیٰ کا اذن کو پاتے ہیں۔ تو عارفین اور اولیاء، شریعت کی صورت میں بھی اولیاء پر اللہ الہام بھی کرتا ہے، القا بھی کرتا ہے، یہ تو مانا جائے گا نا، القا الہام تو حفاظت کے ساتھ میں اللہ پوری کو چھپا کر اوپر کاغذ لپیٹ دیا۔ ہوتا کیا ہے، اولیاء روبرو خدا ہوتے ہیں، خدا کا جو حکم ہوتا ہے ہو گیا سامر اقام کو کہ تیری نماز یہ ہے کہ قدر کے درخت پر بیٹھ جا۔ اب ان کے لیے نماز وہ ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ ابھی اپنی چار رکعت کو دو رکعت، اور چار رکعت بھی دو منٹ کے بجائے ڈیڑھ منٹ میں پڑھنے والا یہ بھکاری، اور اس نماز کو تقابل کرے میرے اولیاء کی نمازوں کے سامنے؟ ہاں کوئی جیب میں 10 روپے کا چلر چن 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 کر کے کروڑپتی کو چلے کرے کہ دیکھ میرے پاس 10 روپے کا چلر ہے، انہیں انتفاق بھی کرے گا؟ ہم کو انتفاق نہیں ہے اہل سلسلہ کو، ان چلانے اور چیخنے والوں کا، اولیاء کے اوپر اعتراض کرنے والوں کا ہم کو اتفاق نہیں ہوتا۔ کیوں؟ کہ 10 روپے کا بھکاری بندے لے لے کے چن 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 اپنی جیب کو بجا رہا، نادیدا ہے یہ، اور چلا ہے میرے آقاؤں پر اعتراض کرنے کو، غوث العظم پر، غریب نواز پر، ساحل پاک پر، راجہ شاہ ولی پر، تاج الاولیاء پر۔ تو وہ بھکاری کی مثال ہے اور وہ سخیوں کی مثال ہے کہ جو کروڑوں کا ان کے پاس میں، ان کے ٹیموں میں کروڑوں روپیے ہے، لیکن وہ دیکھتے بھی نہیں ہے پلٹ کر، وہ تو میرے آقاؤں کی ذات ہے۔ اپنی دو رکعت کی نماز لے کر وہ اولیاء پر اعتراض کرے؟ اب کیوں؟ کہ اب ان آقاؤں کی بے نیازی کی وجہ سے حسد پیدا ہوا نا، کہ میں ان کو چڑ میں ملانے کی کوشش کیا چن چن بجا بجا کر، میرا علم، میرا عمل، نماز نماز، روزہ روزہ، زکات زکات، حج حج، خوب بجانا ہے، ارے فرض تیرے اوپر ہے کہ گھوم پٹانا کرنا پاگل، میں فجر پڑھ لیا، میں تہجد پڑھ لیا، میں ذکر کر لیا، میں قرآن کی تلاوت کر لیا، اب دیکھو کہ خالی بیٹھا ہوا تو کچھ بھی نہیں، لیکن لوگ آنے کے ذرا معلوم ہے تو قرآن کھولے کے بیٹھ گیا، یا ذرا بتانا ہے تو فوراً نماز کی نکات باندھ لیا، ہوتا کہ نہیں فرید ایسا؟ تو پھر کر رہا ہے تو کر اس کے واسطے، یہ ایکسکوزنگ کا کہیں کو ایکسکوزنگ کا کہیں کو مکار قرار دیا جائے گا نا، مردود قرار دیا جائے گا وہاں پر۔ اب پھر بھی مقابل کیا ہوتا ہے، یہ چلر والے چلر کیا کرتے معلوم ہے، بجا بجا کے ان کو چڑ میں لاتے، لیکن وہ چڑ میں نہیں آتے نا، کیوں؟ کہ کروڑوں دیکھے ہوئے ہم کروڑوں کے مالک ہیں، یہ 10 روپے کے چلر کے اوپر کیا راہ ٹپکتا ہے، نوکیت کر دیتے، ہاتھی چلتے رہتا، کتے بھوکتے رہتے کرتے۔ تو اب ان چلروں کو حسد ہوتی ہے، دو چار چلروں کو جمع کرنے کی کوشش کرتے ہیں،
कि चलो मेरे से एक बात नहीं हो रही है, दो चार को जमा करो, चलो सब चिल्लाना शुरू करना। क्यों? हसद की बुनियाद पर। यही हसद उम्मत को गर्क किया है, गुमराहियत में लेकर पहुंचा है, औलिया की मुखालिफतों ने खुदा की निगाह से उम्मत को गिरा दी है। इसलिए अपने को, अपनी नस्लों को, अपने घरानों को, अपने खानदान वालों को औलिया की हसद से बचाकर औलिया की मोहब्बत पैदा करवाओ। और औलिया की मोहब्बत पैदा करने का मतलब यह है कि औलिया को जरूरत है कि हमारी मोहब्बत की। और ग्यारहवीं शरीफ करेंगे तो इसकी वजह से मेरे गरीब ना, मेरे हुजूर प्यार करने का कोई मामला है, औलिया को जरूरत है। औलिया ने तो हमको इतना नवाज दिया कि किसी चीज की हाजत ही नहीं रही, मालिक बना दिया उनका। औलिया कौन होते हैं? वो अगरचे कि अपने आकाओं के सामने अपने आप को नाम लेवा और अपने आप को गुलाम समझते हैं, लेकिन इस धोखे से निकल जाना मेरे बच्चों, खानकाह वालों, खुदा की कसम हर वली मालिक रहता है। जो मालिक रहता है, मुलाजिम में और मालिक में फर्क है कि नहीं है? मुलाजिम वो रहता है जिसकी एक हद मुकर्रर रहती है, मुलाजिम की एक हद मुकर्रर रहती है। अगर वो मुलाजिम हद को पार करने की कोशिश करे तो डाउट में आ जाता है, कोई मुलाजिम है बड़ा वफादार है आपका, लेकिन बार बार आपके गल्ले के पास में आ रहा है, आपके गल्ले के पास में आ रहा है, यूं यूं हाथ इधर उधर कर रहा है, तो क्या समझ में आ जाएगा? नीयत खराब होगी इसकी, मुलाजिमत से निकाल दिए जाएंगे। लेकिन मालिक है आपका, बच्चा है, तो बच्चा होने की हैसियत से, मालिक होने की हैसियत से वो मुलाजिम नहीं है, उसकी हद कोई मुकर्रर नहीं है कि चाहे गले में हाथ डाले, कि गले की चीज को अपने जेब में रख ले, कि चाहे कुछ भी करे। क्यों? कि वो मालिक है, खुदा की कसम, खुदा और मुस्तफा के खजानों के मालिक औलिया है। चाहे जिसको बख्श दे, जिसको हिदायत दे, और जिसको जन्नत में डाले, जिसको जहन्नम में डाले। या औस, या औस, या औस, या औस, इस्तगीस, इस्तगीस। समझ में आ रहे औलिया के मकामात? वो मालिक है, मुलाजिम नहीं है। अपनी हदों में रहो मुलाजिमों, कि तुम्हारी जन्नत और जहन्नम की तिजारत तुम कर रहे हो। खुदा ने तुमसे अगर किसी दीन की खिदमत को लिया तो तुम्हारी हैसियत मुलाजिम की है। अरे मुलाजिमों, मैं इससे ज्यादा बेदबी का जुमला नहीं कहना चाहता हूँ। दीन की बड़ी से बड़ी खिदमत अगर ली जाए तो मालिक वो नहीं बन सकते, वो मुलाजिम है। समझ में आई बात? लेकिन मेरे आका हुजूर किराने फिर गौसुल्आज़म गरीब नवाज और औलिया, दुनिया का हर वली वो मुलाजिम नहीं होता बल्कि वो मालिक होता है। अब उनके वो अल्फाज के हम भी अपने आकाओं के नाम लेवा हैं, हम भी अपने आकाओं के गुलाम हैं, तो गुलाम वो अपने को कह रहे, उनको हक है, तुझे कहने का हक नहीं है। वो उनका कमाल है, उनकी पहचान है कि वो मालिक होकर भी अपने आप को क्या समझते हैं कि मुलाजिम समझते हैं। और अदबदार वारिस बेटा तो वही होता है, बाप की रियायत के बजाय वो बेटा अपने आप को बाप का तो मुलाजिम ही समझेगा ना, या फिर ज्यादा इख्तियारा, ज्यादा छूट दे दिया गले में हाथ डालने या कुछ भी करने की, तो बाबा कोई हुक्म दे तो नहीं, अब गला भी तो मेरे हाथ में आ रहा ना, लिहाजा अब्बा मैं ये हुक्म तुम्हारा पूरा नहीं करता। ऐसा बेटा बेटा के करार नहीं दिया जाता। जो बेटा वाकईतन बेटा होता है, जो मालिक होता है, वो अपने बाप का तो नौकर से ज्यादा नौकर समझता है। नौकर को कहे पानी तो बेटा सुन के अंजाम नहीं होता नौकर को बोले, बल्कि जो वारिस बेटा होता है नौकर से पहले जाके पानी लाकर पिलाता है। ये पहचान है मालिक होने की। समझ में आ रही है बात? इसलिए हम खिदमत गुजारों को मानते हैं, खादिमों को मानते हैं, उनकी उजरत मिलेगी, उजरत दिया जाएगा, मेरे मुस्तफा उनको जन्नत दिलाएंगे और रब्बुल आलमीन उनको जहन्नम से बचाएगा। लेकिन मुलाजिमीन है, अपनी औकात से बाहर मत निकलो, अपनी खिदमत पर अपना काम बना लो। लेकिन जो मालिक है उनके अख्तियार अलग होते हैं, वो जिसको चाहते हैं नमाज देते हैं, उनको पूछने वाला कोई नहीं होता। होता है? खुदा ने कहा कि मेरा कोई चहीता अगर किसी बात पर कसम खा ले तो मेरे जिम्मे वाजिब है कि मैं उसकी कसम को पूरा करूं। ये मुकाम किसका है? औलिया का। इन औलिया के जाहिरी आजिज़ इंतज़ारी के जुमलों से, गौसुल आज़म के जाहिरी इज़्ज़ो इंतज़ारी के इंतजामों से धोखे में नहीं आना। मालिक मालिक होते हैं, वो मालिक होने की हैसियत से उनके अखलाक ऐसे ही होते हैं कि जो मालिक होता है, जो खानदानी मालिक होता है, उसका दिल भरा हुआ होता है और घर में रहने वाले नौकरों को नौकर नहीं समझता, बल्कि वो बाप के रखे हुए नौकर मुलाजिम है तो अपना चचा और अपना बड़ा भाई समझता है।
लोगों को धोखा होता है कि तुम तो उनकी औलाद है, लेकिन ये मुलाजिम, तो फौरन वो बच्चा क्या कहेगा, नहीं मेरे अब्बा ने इनको मुलाजिम रखा है तो इनको मुलाजिम मत कहो, बल्कि ये मेरे बड़े भाई है, ये मेरे चचा है। कहेगा कि नहीं कहेगा? जो हलकट होगा बेटा, हल्के कौम का होगा या हल्के जहन का होगा, तो फिर क्या कहें, नहीं वो मेरे नौकर है, वो मेरे नौकर है, वो मेरे नौकर है। अब्बा का कहते हैं नौकर, मगर मैं नौकरी से निकाल देता हूँ। क्यों? अब लड़ाई होगी वहां पर, मेरे लिए सुन रहा उन्हें, वो नौकर को निकाल देना, वो नौकर नहीं। इसलिए उन लोगों में नौकरियां मालूम करने में इख्तलाफात होते हैं, ये मसला वैसा नहीं, वो मसला वैसा, ये निजाम ऐसा नहीं, ये निजाम ऐसा, ये किताब ये नहीं, ये किताब, सारे झगड़े मुलाजिमीन के अंदर में है। समझ में आ रही बात? मालिकों में झगड़े नहीं होते, वो बड़े सरफ वाले होते हैं, और औलिया में झगड़े नहीं होते, वो मसलकों पर लड़ने वाले, जमातों के गढ़ों में पड़ने वाले नहीं होते, और औलिया तो मालिक होते हैं। मालिक होने की हैसियत से उनके अमलों की वजह से वो हर इंसान की कदर करने वाले होते हैं, और मालिक जो होते हैं वो अपने नीयत से पहचाने जाते हैं। समझ में आ गई बात? इसलिए क्या कहेंगे उस्मान आजम को, अली नवाज को, औलिया को, दुनिया के कुल औलिया को, वो मालिक होते हैं कायनात के, और मालिक उनको मालिक बना देते हैं। इसलिए या वो सुराजम कहना, या इस पे कितने नेकियां मिलेंगी हमसे मत पूछो, या फिर ग्यारहवीं शरीफ करें तो उसके ऊपर क्या फजीलतें होंगी हमसे मत पूछो। हम तो सिर्फ और सिर्फ अदब के साथ ही कहेंगे कि तुम मुसलमान हो तो अपने मोमिन होने की पहचान अगर देना है और खुदा की बारगाह में मोमिन साबित करना है तो फिर इन औलिया की मोहब्बतों को इख्तियार करो और उसका इजहार दुनिया के सामने करो, और फिर जो कायनात का मालिक है उन औलिया के निजामों को तुम जाहिर करो, तो हम ये समझ लेंगे कि मालिकों ने इन्हें अपना बनाया है। इसलिए करने पर फजीलतें सुनाए। मेरे खानकाह के बच्चों को, मेरे मुरीद और मुरीदान को मैं फजीलतें नहीं सुनाता हूं, ये तो हमारे ईमानों का सबूत है कि औलिया की निस्बत की महफिलें तुम्हारे घरों में होनी चाहिए, और जो न कर रहे हो, न कर रहे हो तो वो अपने अंजाम के जिम्मेदार हैं। तो मेरी बात समझ में आ गई? तो ये चीज होती है औलिया इकराम के निजामों का मामला, कि अल्लाह निदा देता है पांच वक्त की नमाजों का, जुमा की नमाज का, और उसके साथ में रमजान का चांद नजर आता है तो वो, और हज का महीना आता तो हज की निदा। मुसलमान किताब और कुरान की बात समझकर वो पढ़ते और सुनते और इल्म हासिल करते हैं, लेकिन मोमिनीन को रास चूंकि अपडेट होता है उनका कल्ब, इसके लिए अल्लाह की निदा उनको सुनी आती है, और निदा जो सुनने के काबिल है, जो हुक्म होगा उसको पूरा करेंगे ना, इसलिए उनके जाहिर आमाल के अंदर में उस तकाबुल के ऊपर अपने आप को नहीं ले जाना। इसलिए वहां पर मैंने मुस्तफा ने भी रोक दिया, क्या फरमाया कि नमाज ऐसी पढ़ो जैसे पढ़ता हुआ देखियो हो, ऐसा नहीं फरमाया कि ऐसी पढ़ो जैसे मैं पढ़ता हूं, कोई पढ़ सकता था? यही रुख के एतबार से कियामत तक औलिया का रुख भी मुतय्यर है, और मेरे मुस्तफा के उन चाहने वाले आले अली और औलाद अली का रुख भी तय है कि उनको उन्होंने जो कुछ कहा उसका एहतमाम करो, ऐसी चक्कर में मत जाओ कि उन्होंने जैसा किया वैसा हम भी कर सकते हैं, कर सकते हैं, गुमराह हो जाओगे। और यह कैसा, उन्होंने जिक्र किया था इसलिए हम भी कर रहे हैं, उन्होंने ऐसा मुरीद किया था इसलिए हम भी कर रहे हैं, वैसा कर सकते हो, और यह जैसा तुम बन सकते हो या कर सकते हो, नहीं कोई गुंजाइश नहीं है, फिर क्या कि जैसा उन्होंने कहा है वैसा करेंगे ताकि उनके हम बने रहे, उनके हम अपनी निस्बत से काटे नहीं और खुद कट ना जाए, इसके लिए हम तो मानते रहेंगे जो कुछ औलिया कहे। इसलिए मेरे बच्चों, ये मजलिस आका मोहम्मदी का अपना कोई कमाल नहीं है, बल्कि रोए जमीन के ऊपर चांद को खुदा बताकर रमजान को नाजिल करता है, तो हर मुसलमान रमजान का एहतमाम करता है ना, तो रबीउल सानी का भी चांद नजर आया ना, लेकिन असर किस पर होगा, किस पर होगा ये सर, मोमिनीन पर। और रबीउल सानी का हुक्म अल्लाह ने मुसलमानों को नहीं दिया लेकिन मोमिनों को दिया, निस्बत वालों को दिया। अब ये नहीं सोचना कि हमको भी क्या जरूरत है, अगर मोमिन साबित करना हो तो फिर इन आकाओं की निस्बतों की महफिले ग्यारहवीं शरीफ की सूरत में अपने खानदानों को जमा करो, अपने महलों के अंदर ग्यारहवीं शरीफ करो, और करने के बाद भी ये बताओ कि रसूल आजम के हम चाहने वाले, उनके नाम लेने वाले हैं, उम्मत के ऊपर सबसे बड़ा तुम्हारा एहसान ये होगा कि औलिया से जो उम्मत कट चुकी है, तुम अगर इन औलिया से उम्मत को करीब करोगे, ये औलिया है एक निजाम की खिदमत तुम्हारे जरिए से ली जाएगी, और किन से ली जाएगी, जिनको औलिया चाहेंगे, वरना खाने पीने के लिए तो आ जाएगा ये।
दुरूद फातिहा के लिए तो आ जाएगा, खट्टे और मीठे के लिए तो आ जाएगा, लेकिन करने कराने के नहीं थी। अरे चाहने वाला है लाओलिया का तू, फिर तेरे घर में कभी ग्यारहवीं शरीफ में? हाँ अच्छा, पहचान लेना फिर भी क्या है कि वहां से ही लाख है, गौसुल आजम की बारगाह से लाख है, गरीब नवाज की बारगाह से लाख है, तो कौन सा पीर उसको तौफीक दिलाएगा? क्यों? कि कायनात गौसुल आजम के तसर्रुफ से चलती है, वो जिसको चाहते हैं उनको मौका देते हैं। ये मेरे पीराने पीर का करम है, इस खानकाह मुहम्मदी को अपने निस्बतों की महफिल की तौफीक अदा की है और अपना एक निजाम यहाँ पर कायम किया है। समझ में आने बात, इसलिए इंशाल्लाह ये महफिलें चलती रहेगी। आज जुमाना, हफ्ता, इतवार, पीर और तीन दिन की महफिलें हैं, इन महफिलों में जुड़ना है और मंगल की रात में मरकजी महफिल होगी और उस महफिल के अंदर में जश्न गौसुस्सकलैन की निस्बत की महफिल होगी। क्या है? भिखारियों को खैरात दी जाएगी और देने वाले कौन? दो जहां के मालिक के शहजादे हुजूर पीराने पीर गौसुल आजम और उनके चहीते हुजूर गरीब नवाज और उनकी आल और उनके चहीते और औलिया, कितने औलिया होंगे? अरे हर एक अपने देने पर आएंगे। हमारी झोली कितनी? क्यों फिर छोटी नियत के बदते हो? क्यों अपनी दुकान, अपना मकान, मेरे बीवी बच्चे? अरे क्यों इतनी बड़ी खैरातें मिल रही है तो जरा दिल का प्याला भी तो बड़ा करो। इसलिए क्या मांगो? मांगना हो या गौर सपना बनाइए या अपनी नमाज अपने चाहने वालों में शामिल कीजिए। दुनिया वो तुम्हारे अख्तियार में, हम तुम्हारे हवाले हैं। हमारी बीवी, हमारे बच्चे, हमारे दुकान, हमारे कारोबार, सब कुछ या गौर सुनाजम आपके हवाले। शिर तो नहीं बोले ना? जिनके हैं उनके तो बोलने में कुछ शिर नहीं है ना? कहना तो कह लो, मुश्किल मुझे कोई बात नहीं, मैं तो लेकर रहूंगा और दुनिया को बताकर रहूंगा और मेरे हवाले जो हुए हैं यही बनाऊंगा मैं तो। ममता है हम गरीब नवाज के, ममता है हम औलिया के, मोहताज हम हुजूर पीराने पीर गौसुल आजम के। हमारी औकात नहीं कि हम भी हिमाकत कर ले, क्या अल्लाह से मांगते हैं? अच्छा, मांगते वाले को दिखना तो सही ना? हाँ, अगर आंखियां बंद है उन्हें, आंखियां बंद है लगाते रहे सदा, मगर देने वाला सखीफ नहीं दिख रहा। अब दीवारों को दे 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 दे, दे पूरे दीवारों पे घूम के आया, रुपया भी नहीं मिलता उसको। इसलिए आंखों में रोशनी पैदा कर, अंधेरे से नाबीना भटक मत। अल्लाह करता, अल्लाह करता ना, गर्दन पकड़ के पूछो कैसा करता, जरा बता कैसा करा, बता क्या है? बोले तो सुना, नहीं सुना तो बोला। ये दुनिया ने देखा है गौसुल आजम कैसा नवाजते हैं और आज भी दुनिया देख रही है कैसे नवाजते हैं। सबसे बड़ा हमारा चैलेंज है पूरी दुनिया को, अगर मेरे गौसुल ख्वाजा के तसर्रुफ पर अगर यकीन नहीं करते हो तो अपने ईमान को बनाने के लिए इस खानकाह मुहम्मदी के निजाम को देखो। मेरे गौसुल ख्वाजा किस तरह से निजाम को संभाल रहे हैं। ये तसर्रुफ नहीं है गौसुल ख्वाजा का। मोहताज बनाया मेरे गौसुल ख्वाजा ने मुझे किसी मुरीद का, किसी माल वाले का, किसी औहदे वाले का, बिल्कुल बेनियाज हूं मैं, लेकिन कैसे निजाम को चला ये पहचान नहीं है। अब अंधा ही है, अब दीवारों के पास में जा रहा है, बाबा जिनको दिया है तेरी भिखारी की खैरात तो किसी सखी को देख देखकर उसको पकड़, वहीं पर पूरी हो जाएगी। अब ये दीवारों के पीछे ठोका खाते हुए दे दे दे, वैसे तो मांग रहा है ना, हम अल्लाह से मांगते अल्लाह से, अरे अल्लाह से मांगने के काबिल रहा भी तू? पहचान अल्लाह तब, अल्लाह तुझे अपना बनाया, जिनको बनाया उनसे मांग, मिल जाएगा सब कुछ। जिनको बनाया है अपना उनसे मांग, वो नाराज नहीं होगा, बल्कि यही तो सही तरीका है। इसलिए औलिया से मांगना ये अदब के साथ में बाअदब लोगों का काम है, बेनियाज होकर रब की तरफ में जाना ये बेअदबियों का और बेअकीदा लोगों का काम है, जहां पर गुमराह देते ही गुमराह देते हैं। इसलिए खुदा ने कानून बनाया ना कि मां से दूध मांगो, अब पोटा हिमाकत करके दीवारों को जाके दूध दे भाग रहा है। लगा दो ना दीवारों को, मिल का दूध क्या होगा? दूध ही नहीं, अल्लाह के खजाने में अल्लाह नहीं दे रहा तू, अब अल्लाह से भी मुनकिर हो जाएगा ना। अल्लाह अल्लाह की तरफ में लगा है, लेकिन अस्बाब भी तो बताओ जहां से अल्लाह देता है। अल्लाह पर आकर तो नहीं देगा, देता वो है लेकिन दिलाता अब्दुल्लाह से है, दिलाता अब्दुल कादिर जिलानी से है, दिलाता गौसुल आजम से है, दिलाता है आले रसूल से और दिलाता है, देता है वही, लेकिन दिलाता है दुनिया के तमाम औलिया से और उनसे मांगना अल्लाह की मंशा है। इसको शिर्क नहीं कहना। शिर्क कहेगा कौन?
वो चिल्लर वाला है, छन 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 बजाने वाला कुछ भी नहीं, इतनी नमाज, इतना रोजा, इतने हज कराने, हाँ ये करा होगा, चिल्लर है बेटा, हाँ नादिरा है, चिल्लर के लेकर बंदे जमा करने के 10 रुपए के छन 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 बजा रहा है, और जिनके पास खजाने होते वो तो पलट कर भी नहीं देखते। दुनिया को पा रहे हैं गौसुल आजम, दुनिया का निजाम चला रहे हैं गौसुल आजम, दुनिया के मालिक बने हुए हिंदुस्तान के हुजूर गरीब नवाज, और दुनिया के औलिया साहब का स्वरूप बने हुए हैं, लेकिन नादिरे का जाहिर नहीं करते ना। अब ये गया, मैं दो रकात नमाज पढ़ा थी वो, उसके ऊपर अल्लाह ने पूरा कर दिया, तेरे दिल से पूछ, अल्लाह बोल रहा मगर अपने को तो बता रहा है तू, मेरी नमाज कबूल होगी, मेरी दुआ कबूल होगी, मैं बोला तो ऐसा हो गया, तो तू जब नहीं मरा तो तू का अल्लाह वाला बना भी, समझ में आ रही बात। इसलिए औलिया के निजामों पर वही उन्हीं को कबूल किया जाता है जिन पर औलिया की निगाह करम होती है। मेरे बच्चों कामकार मोहम्मदी वालों, मेरे मुरीदों और मेरे खुलफाओं, मेरी मुरीदान, इसमें अपना कमाल मत समझो, बल्कि ये करम है हुजूर पीर के गौसुल आजम का, ये करम है गरीब नवाज का, ये करम है आदिल शाह वली का, और ये करम है सरकार ताजुल औलिया का, ये करम है सालेह अखलाक का, और तुम को कुल औलिया इकराम का, हम औलिया के दर के भिखारी है रहेंगे, और ये निजाम कियामत तक रहेगा इंशाअल्लाह। ठीक है ना बेटा, हाँ इस पर ये करना। हजरत शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के आबा अजदाद सादात उजाम से थे, घराना सादात की अजमत जमाने भर में मशहूर है। सब कुछ बन सकते हैं लेकिन सादात नहीं बन सकते, क्योंकि खानदान सादात की निस्बत हुजूर पुरनूर हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, इसलिए सैयद मुआज्जिज और मुकर्रम है। कौन है? सैयद मुकर्रम और मुआज्जिज है, और जिनको उन सादात की अजमतें और उनका इकराम हजम नहीं होता वो चिल्लर खुर्दे वाले हैं। अरे हमारे पास इतना सब कुछ है मगर उनका एहतराम क्यों किया जाता जी? वो पीरों का और वो सैयदों का और उनकी अजमत क्यों? तो चिल्लर कंपनी की है वो, और जो होते हैं वो तवज्जो भी नहीं करते। इसलिए सैयद मुआज्जिज और मुकर्रम है आपके नाना जान हजरत अब्दुल्ला सोमाई। आपके नाना जान कौन थे? हजरत अब्दुल्ला सोमाई का शुमार इस दौर के उलफा और कामिलीन औलिया में होता था। आपके वालिद सैयद अबू सालेह, आपके वालिद कौन? अबू सालेह भी इब्तिदाई जमाना औलिया इकराम में से थे। इस तरह आपकी वालिद माजिदा हजरत उम्मुल खैर, आए हाय वाह गौसुल आजम क्या नवाजिशें हैं आपकी, अच्छी नवाजिशें, और आपकी फूफी सैयदा आयशा भी आरिफा और सालिहात से थी। हाँ इसलिए जो हुजूर पीर के गौसुल आजम की निस्बतों से वाबस्ता बच्चियां और औरतें भी होती हैं तो उनको भी हुजूर पीर के गौसुल आजम बड़े नवाज देते हैं। वो भी अपने जमाने में एक ताए एक ताव और एक मीनार होते हैं। तारुफ के तौर पर मुकद्दस अफराद के बारे में चंद सुतूर लिख दिए गए हैं, यही के क्या कुछ कम है, क्यों कि सादा इकराम होने के हिस्से से आका से उनकी निस्बत है, मालिक कायनात से निस्बत है, वो भी अपने वजूद में मालिक है, जिनको जो चाहे अदा करे, जिनको जो कुछ नवाज़े उनको पूछने वाला कोई नहीं। क्यों भाई ठीक है ना, अल्लाह ताला हक के साथ हमको आगे बढ़ाए।